ग्लास ब्रिज, व्यू ऑफ ब्रिज कितना अगर से कमजोर कर जाए बट नहीं यार
जी पुरानी है हमरे ऑटो में एंजॉय फुल एंजॉय। हमरे ऑटो में अभी जल्दी बजी हुई है। बहुत प्रकार होता है, जाता है उसे कैसा रहा ग्लास ब्रिज का सफर सर? अद्भुत, रोमांचकारी और सर अविस्मरणीय। 5 में से कितना रेट देना पसंद करेंगे सर ग्लास ब्रिज को आप? 5 में 5, 5 में 5, 5 में 3 और सर नेचर के लिए 5 में 5। चलिए थैंक यू सर।